अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आसिफ भाई? अल्हम्दुलिल्लाह सलमान भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी सलमान भाई, क्या बताना चाहेंगे आप? आपने फ़ोन करके आज भी बुलाया कि यार वो लास्ट टाइम भी बताया था कि कुछ ऐसी मेडिसिन्स है जिनको आपने यूज़ किया और बहुत बेहतरीन एक्सपेरिमेंट किया और बहुत बेहतरीन एक्सपीरियंस आया उसका आपका। तो वो कौन सी मेडिसिन्स है और किन बीमारियों में आपने इस्तेमाल की अपने रैबिट के ऊपर? तो कुछ हमारे व्यूवर्स को बताएं ताकि उनका भी फ़ायदा हो। मैं ये बताता चलूँ सबसे पहले कि नॉर्मली जैसे कि इंसानों को नज़ला ज़ुकाम लगा रहता है, वैसे ही खरगोशों में भी ये बीमारी आती है। उन्हें खांसी, छींक आप देख के मतलब आप परेशान हो जाएंगे कि ये क्या हो गया इसे। तो इस तरह से मेरे भी ये पास एक खरगोश था, उससे भी इस तरह से उसकी भी इसी तरह की कंडीशन थी। तो उसमें पहले तो मैंने बहुत एलोपैथिक यूज़ किया, काफ़ी ये एरिनेक वगैरह मैंने बहुत यूज़ किया, लेकिन कोई रिज़ल्ट सामने नहीं आया। तो मेरे एक दोस्त ने बताया था कि भाई होम्योपैथिक की कुछ मेडिसिन ऐसी है जिसे अगर यूज़ करोगे तो इंशाल्लाह कुछ तुम्हें बेहतर नज़र आएगा रिज़ल्ट। तो मैंने बोला चलो ठीक है, मैं यूज़ करता हूँ। फिर मैंने वो मेडिसिन मैं ले आया और यूज़ करने लगा। तो मैं उस मेडिसिन का नाम आपको बता देता हूँ। एक तो काली बीच, दूसरा है एलियम सीपा, तीसरी मेडिसिन जो थी वो आर्सेनिक एल्बम। इन तीनों को मैं मिलाकर जो है, या तो फिर सीन ये है कि भाई या तो पिलाकर आप दोनों को मिला लो, तीनों को मिलाने के बाद 1 ml वाली सिरिंज में 0.3 0.4 तक जो है खींच के आप पिला दो उसे। रोज़ पिलाओ या फिर एक दिन गैप करके पिलाओ। या फिर दूसरा तरीका ये है कि एक स्पून में मतलब पानी लेकर उसमें 3 से मतलब 2-2 ड्रॉप तीनों मेडिसिन के डाल के मिलाकर वो आप पिला दें। तो ऐसे मैंने किया और माशाल्लाह से अब तकरीबन 1.5 हफ्ते की कहानी है। 1.5 हफ्ते के बाद अब माशाल्लाह से मेरा खरगोश जो है वो वाला बिल्कुल सेट है, ना चीखता है वो ना खांसता है, और मतलब वेल सेट है और खा रहा पी रहा भी माशाल्लाह से ठीक है और एक्टिव है बिल्कुल। यानी आप जिस तरह आपने मुझसे लास्ट टाइम डिस्कस भी किया था कि यार आप बड़े परेशान हो गए थे कि एक खरगोश आपका ऐसा है कि जिसको आपने बहुत सारी मेडिसिन चला दी थी, आपने उसके ऊपर ब्रोफिन भी चला दिया था। आई बिल्कुल थिंक कोई एंटीबायोटिक भी आप बता रहे थे कि कोई ऑगमेंटन नाम की कोई एंटीबायोटिक बिल्कुल थी, वो भी बिल्कुल आपने बिल्कुल चलाया था, बिल्कुल मगर फिर भी बिल्कुल उसका रिस्पॉन्स नहीं आया था। तो अब जो है जिस तरह आप बता रहे हैं कि आई थिंक आपने जो नाम बताया मुझे, मैं उसकी तस्वीर भी लगा देता हूँ। एक जी आपने हाँ। काली बिच बताई आपने, ठीक है, एक इलियम सीपा बताया और तीसरी मेडिसिन जो बताई वो आर्सेनिक एल्बम एल्बम। बताई। जी तो हाँ। तीनों 30 पोटेंसी के ऊपर जी हाँ। आपने जी हाँ। यूज़ किया। ठीक है, इंशाल्लाह ताला देखने वालों को भी जो है मैं यहाँ पे तस्वीर भी लगा देता हूँ तीनों मेडिसिन की। और आपके भी अगर जो खरगोश हैं जिनके साथ ये प्रॉब्लम होती हो कि उनको जो है ना नज़ला खांसी बुखार, जिस तरह अभी सीज़न बिल्कुल। भी आ रहा है, सर्दियों का सीज़न जी आ रहा हाँ। है, तो इन सर्दियों के सीज़न में बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है लोगों को। तो वहाँ पे ये मेडिसिन यूज़ करें तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। जी बिल्कुल। तो व्यूअर्स, चलें मिलते हैं इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में, और आने वाली वीडियो में कोई और दूसरी इन्फॉर्मेटिव कोई चीज़ बताएंगे। अपना ख्याल रखिएगा और सलमान भाई आप भी अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा, अपने खरगोश का भी ख्याल रखिएगा। अब मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।